बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक रेसिपी लेके आया हूँ, चिकन कढ़ाई रेसिपी। इतनी मज़ेदार और लजीज रेसिपी। चलो अब हम अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चिकन कढ़ाई बनाने के लिए हमें किन किन मसालों की ज़रूरत है। 1 चम्मच हल्दी, 1 चम्मच नमक, 1 चम्मच लाल मिर्च, 1 चम्मच काली मिर्च का पाउडर, 1 चम्मच सूखी धनिया का पाउडर और 1 चम्मच ज़ीरा। और अब इन मसालों को दही में ऐड करेंगे। अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। रेसिपी हमारी अच्छी तरह मिक्स हो गई है। अब हम इसको कुकिंग करते हैं। कढ़ाई में ऑयल डाल लें और ऑयल को गर्म होने दें। जो क्या है, अब इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दें। अदरक लहसुन के पेस्ट को अच्छी तरह भून लेना है। मसाला अच्छी तरह भुन गया है। अब इसमें अपनी रेसिपी ऐड कर देते हैं। इस रेसिपी को अच्छी तरह भून लेना है। कम से कम 4-5 मिनट भूनना है इसको। मसाला अच्छी तरह भुन गया। अब इसमें चिकन ऐड करेंगे। तो अच्छी तरह मिक्स कर लेना है।
अब इसमें कट लगी हुई 3-4 मिर्ची डाल देंगे। अब इसमें 2 गिलास पानी ऐड करेंगे ताकि गोश्त अच्छी तरह जल जाए।